ओके स्टूडेंट्स, नाउ वी हैव रिप्रेजेंटेशन ऑफ इमेजेस विद द हेल्प ऑफ रे डायग्राम्स इन द केस ऑफ कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर। बेटा व्हाट वी विल डू हियर, वी विल फॉर्म द इमेजेस विद द हेल्प ऑफ कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर्स यूजिंग सम रे डायग्राम्स, एंड फॉर स्टडिंग दैट रे डायग्राम्स सम स्टैंडर्ड रे डायग्राम्स वी हैव टू डू, एंड आई विल टेल दोज स्टैंडर्ड रे डायग्राम्स विद द हेल्प ऑफ विच यू विल फॉर्म द इमेजेस। क्लियर? सो बेटा फर्स्ट रूल वी हैव, a ray parallel to principal axis meets at focus after reflecting from concave mirror and appears to diverge in the case of convex mirror. To beta, a ray parallel to principal axis in the case of concave mirror, it meets at focus after reflection, and beta in the case of convex mirror it appears to diverge. This is a parallel ray to principal axis, and after reflection it appears to diverge from focus. Clear? Now second, look, second ray diagram we have a ray passing through focus after reflection it goes parallel to principal axis in the case of concave mirror. To beta meaning kya hai, in the case of concave mirror if a ray passes through focus and gets reflected from the concave mirror it becomes parallel to principal axis, and while in the case of convex mirror a ray directed towards focus it becomes parallel to principal axis after reflection. Clear? So beta I am writing a ray of light passes through focus becomes parallel to principal axis after reflection in the case of concave mirror, and while in the case of convex mirror a ray of light directed towards focus becomes parallel to principal axis. ये पी डॉट लिखा बेटा प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन। क्लियर? नाउ बेटा थर्ड रूल, look, this is F this is F. But in the case of concave and convex mirror you know very well that a line passes through center of curvature incident on mirrors, it behaves like a normal. So beta you know very well that in the case of plane mirror you have done a question that whenever the ray of light incident normally on the mirror, it means incident and normal ray coincide with each other, then reflected ray will retrace its path. Clear? In the same way beta, a ray of light passes through center of curvature and incident on the mirror, so beta it gets reflected and the ray of light retrace
its path. Clear? Again, in the case of convex mirror, a ray of light directed towards center of curvature this ray of light gets retraced after reflection from the convex mirror. Clear? तो बड़ा समझे, कुनके मिरर में जो रे ऑफ लाइट सी से पास करते हुए कुनके मिरर के ऊपर रिफ्लेक्शन कर ले, तो बेटा वो रे ऑफ लाइट अपने पाथ को रिट्रेस कर लेती है. इन द केस ऑफ कन्वेक्स मिरर, अ रे ऑफ लाइट डायरेक्टेड टुवर्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर गेट्स रिट्रेस्ड आफ्टर रिफ्लेक्शन फ्रॉम द कन्वेक्स मिरर. क्लियर? ओके, नाउ फोर्थ, look, this is C. Beta, a ray of light incident at pole of the mirror, then according to laws of reflection it gets reflected. How beta? Beta, this line is passing through point C and incidents on mirror, so this line behaves like a normal. This is a incident ray of light. If this ray of light incidents at point P, this angle becomes I. So according to laws of reflection, the rays gets reflected. So beta, at angle R, it gets reflected. Clear? In the same way beta, a ray of light incidents at point P in the case of convex mirror, according to laws of reflection, it gets reflected. That is angle I and angle R. Clear? So beta, these were the standard ray diagrams for concave and convex mirrors. Beta, what we will do now, we will form the images with the help of rays diagram, and you know very well that whenever the rays intersect then images get formed. So beta, for intersection of rays, minimum rays are 2. यदि हमारे पास दो रेज हैं उनका इंटरसेक्शन मुझे पता लग जाए तो वहाँ पर इमेज बन जाएगी. तो मुझे ऑब्जेक्ट से कोई भी दो रे वहाँ से निकालनी पड़ेगी मिरर के ऊपर. ठीक है, तो बेटा ये जो चार रे डायग्राम मैंने करवाए हैं आपको, इनमें से कोई भी दो रे डायग्राम को यूज़ करते हुए आप इमेज फॉर्मेशन कर सकते हैं. कैसे बेटा? नाउ आई विल टॉक अबाउट इमेजेस फॉर्मेशन इन द केस ऑफ कॉनकेव मिरर. तो बेटा कॉनकेव मिरर के अंदर हमारे पास 6 केस होते हैं, तो 6 जगह हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे. We will see that where the image will get formed, what is the size and nature of that image. So beta, first 4 concave mirror. Beta, first case, when object is at infinity. बेटा दिस इज कॉनकेव मिरर, दिस इज प्रिंसिपल एक्सिस पॉइंट पी एफ एंड सी. बेटा व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी, इट मींस द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड वेरी वेरी फार अवे फ्रॉम द मिरर. एंड वन मोर थिंग बेटा, द रेज ऑफ लाइट फ्रॉम द ऑब्जेक्ट विच लाइज एट इंफिनिटी, द रेज ऑफ लाइट आर पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. सो बेटा जो ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर रखा हुआ है वहां से रेस कैसे आएगी? पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. तो एक रे तो बेटा मैंने ये बनाई, आपको पता है इसके लिए जो रूल होता है, रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस इंसिडेंट्स ऑन द मिरर इट गोज टू फोकस आफ्टर रिफ्लेक्शन इन दिस वे. क्लियर? ओके बेटा, एक रे मैं यहां से ड्रॉ कर देता हूं. तड़ा अगेन, दिस रे इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, सो आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल गो टू फोकस. क्लियर? सो बेटा इन दिस केस इमेज इज फॉर्म्ड एट इन्फिनिटी, एंड बेटा एट पॉइंट एफ पॉइंट साइज इमेज विल गेट फॉर्म, एंड अबाउट नेचर एंड साइज. बेटा जो इमेज यहां पर बनती है वो बनती है रियल एंड इन्वर्टेड.
But a real image means the image gets formed due to actual intersection of rays. Inverted means ulti dikhai dena. And beta, real inverted ant highly diminished point size. Clear? And in front of mirror, the image gets form. Clear? So beta, this information you have to learn, that whenever the object is at infinity, then where the image gets formed, what is the nature and size of the image, and in the front or behind the mirror image will get formed. Ye baatein aapko pata honi chahiye. Second beta, concave mirror case mein, this is a concave mirror, this is principal axis P, F and C. Now beta, in this case the object is placed in between infinity and C. Suppose I am placing the object here between C and infinity. This is the height of object, so I am representing it by A, B. Clear? So beta, इस ऑब्जेक्ट से हम क्या करेंगे, कोई भी दो रे ऑफ लाइट को इंसिडेंट करेंगे ऑन द मिरर, तो उन दोनों के इंटरसेक्शन को हम देखेंगे, जहां पर इंटरसेक्ट करेगी वहां पर इस ऑब्जेक्ट की क्या बन जाएगी, इमेज. क्लियर? तो बेटा वन रे हम यहां ऐसे इंसिडेंट करेंगे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. तो बेटा रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, इट विल गो टू फोकस. क्लियर? सेकेंड रे बेटा, रे पासिंग थ्रू पॉइंट एफ बिकम्स पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन. सो इंटरसेक्शन अकर्स एट दिस पॉइंट. सो बेटा दिस, एट दिस प्लेस द इमेज गेट्स फॉर्म, एंड आई एम रिप्रेजेंटिंग द हाइट ऑफ इमेज बाय ए डैश बी डैश. क्लियर? इफ यू लुक केयरफुली एट द डायग्राम, सी एंड इन्फिनिटी, इफ यू लुक केयरफुली एट द डायग्राम यू विल फाइंड दैट द हाइट ऑफ इमेज इज लेस देन हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट. क्लियर? सो बेटा इन दिस केस इमेज गेट फॉर्म इन बिटवीन सी एंड एफ. सेकेंड, नेचर एंड साइज. बेटा रियल एंड इन्वर्टेड, साइज डिमिनिश्ड मीन्स छोटी इमेज हमें यहां पर दिखाई देने वाली. क्लियर? और इमेज कहां बनती है बेटा, इन फ्रंट ऑफ मिरर. क्लियर? तो बड़ा ध्यान रखना, हमने पीछे चार स्टैंडर्ड रे डायग्राम किए, उनमें से कोई भी दो रे डायग्राम आप यूज कर लीजिए, तो उन दोनों रे डायग्राम से आप इमेज फॉर्मेशन ले सकते हैं. क्लियर? ओके बेटा, थर्ड केस, व्हेन द ऑब्जेक्ट लाइज एट पॉइंट सी. नाउ look, third, when object lies at point C, this is F. Okay beta, now this is the object. Clear? AB, one ray parallel to principal axis, after reflection it will go through focus. Clear? Second ray through focus, बेटा आफ्टर रिफ्लेक्शन इट विल गो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. सो बेटा एट दिस पॉइंट इंटरसेक्शन अकर्स जस्ट बिलो सी पॉइंट इन दिस वे. क्लियर? सो बेटा व्हेन द ऑब्जेक्ट इज एट पॉइंट सी, इमेज आल्सो फॉर्म्स एट पॉइंट सी. क्लियर? सेकेंड थिंग बेटा, जितनी हाइट ऑब्जेक्ट की है सेम हाइट यहां पर इमेज की भी है. थर्ड, रियल एंड इन्वर्टेड एंड इन फ्रंट ऑफ मिरर. सो बेटा इमेज फॉर्म्स एट सी इन फ्रंट ऑफ
mirror. Real inverted and same size as of object. Clear? तो बेटा ये जो केस है बहुत बार पूछा जाता है सीबीएसई में कि टेल द पोजिशन वेयर द साइज ऑफ इमेज गेट्स इक्वल टू साइज ऑफ ऑब्जेक्ट इन द केस ऑफ कॉनकेव मिरर. तो बेटा वो पोजिशन कौन सी होती है ऑब्जेक्ट की, जब ऑब्जेक्ट सी पॉइंट पर होता है तो इमेज भी सी पर ही बनती है, सेम साइज की बनती है, रियल इन्वर्टेड है एंड इन फ्रंट ऑफ मिरर इट फॉर्म्स. नाउ बेटा फोर्थ केस, व्हेन द ऑब्जेक्ट लाइज बिटवीन सी एंड एफ. फोर्थ, ऑब्जेक्ट लाइज बिटवीन सी एंड एफ. दिस इज बेटा कॉनकेव मिरर, दिस इज प्रिंसिपल एक्सिस पॉइंट पी एफ एंड सी. क्लियर? नाउ बेटा व्हेन द ऑब्जेक्ट लाइज बिटवीन सी एंड एफ हियर इन दिस. क्लियर? ओके बेटा, अरे ऑफ लाइट पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, इट विल गो थ्रू फोकस. क्लियर बेटा? इस केस में ध्यान रखेंगे हम यहां पर अब थर्ड डायग्राम रिप्रेजेंट करेंगे. कैसे? आपको पता है अरे ऑफ लाइट पासिंग थ्रू पॉइंट सी बिहेव्स लाइक अ नॉर्मल. ठीक है बेटा? तो बेटा ये जो लाइन है ये नॉर्मल हो गई, तो इंसिडेंट रे को मैं बिल्कुल इस नॉर्मल के अलोंग मैं यहां पर इंसिडेंट करवाऊंगा. तो बेटा लाइट रे विल गेट रिफ्लेक्टेड बैक अलोंग द सेम पाथ इन दिस वे. क्लियर? ये रे यहां पर गई बेटा, ये जो लाइन है बिल्कुल सी से पास होती हुई है, तो यहां से इंसिडेंट यहां पर हुई तो लाइट रे अगेन रिफ्लेक्टेड हुई अलोंग द सेम पाथ, तो पीछे की तरफ आई ऐसी, तो इंटरसेक्शन बेटा यहां पर हुआ है इस तरीके से. ठीक है? तो यहां पर बन गई इमेज ए बी ए डैश बी डैश. बेटा इन दिस केस इफ यू सी द हाइट ऑफ इमेज इज ग्रेटर देन हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट. क्लियर? सो बेटा इमेज फॉर्म्ड बिहाइंड सी. क्लियर? इन फ्रंट ऑफ मिरर. नेक्स्ट रियल इन्वर्टेड, नेक्स्ट रियल इन्वर्टेड है और एनलार्ज मींस बिगर साइज देन ऑब्जेक्ट साइज. क्लियर? सो नाउ बेटा फिफ्थ केस, व्हेन द ऑब्जेक्ट लाइज एट पॉइंट एफ. तो बेटा सबको पता जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर होता है तो इमेज कहां बनती है, एफ पर. तब उसका रिवर्स केस है, ऑब्जेक्ट कहां है, फोकस पर, तो इमेज कहां बननी चाहिए, इन्फिनिटी पर. तो बेटा इन्फिनिटी पर बनने का मीनिंग है कि जो रेज है वो पैरेलल बन गई आफ्टर रिफ्लेक्शन. ये मैं बताता हूं आपको. फिफ्थ, व्हेन ऑब्जेक्ट इज एट पॉइंट एफ कॉनकेव मिरर, दिस इज प्रिंसिपल एक्सिस. क्लियर? ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट एफ. सो बेटा वन रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, इट विल गो थ्रू फोकस. क्लियर? बेटा सेकेंड रे अलो अगेन वी विल फॉर्म थ्रू पॉइंट सी. सो बेटा ये जो लाइन है ये नॉर्मल की तरह बिहेव करेगी, तो इसी लाइन के लोग मैं क्या करता हूं, रे ऑफ लाइट को इंसिडेंट करता हूं, तो दिस रे ऑफ लाइट बिकम्स रिट्रेस्ड. सो बेटा इसको थोड़ा बैक ले आओ एंड यू विल सी दैट
these ray becomes parallel to each other, they will not meet. So in this case, we will say that if they meet, they will meet at infinity. It means the image will get formed at infinity. Clear? So beta, in this case, image formed at infinity, real inverted and beta highly enlarged, highly enlarged. ठीक है एंड बेटा इन फ्रंट ऑफ मिरर. क्लियर? ओके बेटा लास्ट केस वी हैव व्हेन द ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड इन बिटवीन एफ एंड पी. बेटा ड्यू टू दिस केस यू यूज कॉनकेव मिरर फॉर एज शेविंग मिरर. बेटा हम कॉनकेव मिरर को शेविंग मिरर की तरह भी यूज करते हैं. क्यों? क्योंकि बेटा कॉनकेव मिरर के हम जितने पास खड़े हो जाएंगे तो जो इमेज है वो हमें एनलार्ज नज़र आएगी और वर्चुअल इरेक्ट जैसे हम हैं वैसे ही नज़र आएगी और बड़े साइज की नज़र आएगी. वो केस कौन सा होता है? सिक्स्थ केस व्हेन द ऑब्जेक्ट इज इन लाइज बिटवीन एफ एंड पी. क्योंकि बेटा यदि आप इन पांचों केस को देखो इमेज कैसे बनती है, इन्वर्टेड, रियल एंड इन्वर्टेड, उल्टी बन जाएगी. तो इन केस का हमारे लिए तो कोई फायदा नहीं है इतना. यदि हम अपनी इमेज को देखें हमारी इमेज उल्टी दिखाई देगी. लेकिन बेटा जो सिक्स्थ केस है इसके कारण कॉनकेव मिरर को शेविंग मिरर की तरह भी यूज किया जाता है. कैसे बेटा? सिक्स्थ व्हेन ऑब्जेक्ट लाइज बिटवीन पी एंड एफ. बेटा दिस इज कॉनकेव मिरर, this is principal axis. Clear? The object lies in between F and P. Now beta, a ray of light. यहां पर हम fourth ray diagram को use करने वाले हैं जो standard हमने वहां पर बनाए थे. A ray of light incident at point P. It gets reflected according to laws of reflection. Angle I, angle R. क्लियर? सेकेंड, अगेन एक रे ऑफ लाइट को हम सी से पास करवाने वाले हैं. तो इस लाइन के अलोंग, ये नॉर्मल है तो इसी लाइन के अलोंग मैं एक लाइट को इंसिडेंट करवाता हूं. इस तरीके से. क्लियर? सो बेटा इट विल गो थ्रू पॉइंट सी. इस तरीके से. सो बेटा इन दो रे को यदि आप देखो धीरे धीरे इनके बीच का जो सेपरेशन बढ़ता चला जा रहा है तो ये तो कभी मिलेगी नहीं बेटा. लेकिन यदि हम यहां पर खड़े हैं हमें क्या लगता है जैसे ये दो रे पीछे कहीं मिली हुई थी तो किसी पॉइंट से ये दोनों आ रही है. ठीक है? तो यदि मैं इसको थोड़ा सा पीछे की तरफ एक्सटेंड करूं तो यहां पर कहीं वो रे मिलती है. तो बेटा यहां पर बनती है इमेज ये. तो इस इमेज को बोला जाता है वर्चुअल एंड इरेक्ट. वर्चुअल क्यों बोला गया बेटा? क्योंकि ये जो रेज है हमें ऐसा लगता है कि जैसे पीछे से कहीं से आ रही है. ठीक है? इरेक्ट का मीनिंग क्या? सीधा. जैसा हम खड़े हैं तो हमारी इमेज भी इसी तरह नजर आए, सीधी नजर आए, उल्टी नजर नहीं आए. तो बेटा जब हम एफ एंड पी के बीच कॉनकेव मिरर के सामने खड़े हैं तुम्हारी इमेज कैसे बनती है? वर्चुअल, इरेक्ट एंड एनलार्ज इन साइज. हमारा फेस इतना है तो हमें इतना है, इतना दिखाई देगा हमें. ठीक है? ओके बेटा इस केस में इमेज कहां बनती है? बिहाइंड मिरर. क्लियर? वर्चुअल इरेक्ट. ठीक है? एनलार्ज. सीबीएसई के दो रे डायग्राम ही बड़े फेमस होते हैं. पहला सीबीएसई एग्जाम में जो पूछा जाता है दो ही रे डायग्राम पूछे जाते हैं मेनली. एक तो ये एंड वन व्हेन द ऑब्जेक्ट लाइज एट पॉइंट सी. क्लियर? सो बेटा दिस आर द रे डायग्राम्स इन द केस ऑफ
concave mirror for formation of images. Now beta, we will do the ray diagram for formation of images in the case of convex mirror. बेटा convex mirror में जो हमने standard ray diagram किए थे तो हर एक में मैंने बोला था appears to diverge, तो उसमें appearance आती है. तो जब भी appearance आ जाए तो वहाँ पर कौन सी image बनती है? Virtual erect. तो यहाँ से हमें hint मिल गया कि convex mirror will give virtual and erect image. आपने कई बार देखा होगा जो side view mirror होता है in the vehicles, आपको उस back जो उसके पीछे होता है उसकी इमेज आपको देता है, सीधी इमेज देता है वर्चुअल इरेक्ट. लेकिन बेटा उस छोटे से मिरर में बहुत सारा व्यू आ जाता है. तो जो ऑब्जेक्ट इतना बड़ा है पीछे की तरफ, मान लो एक ट्रक एक कार है दो पीछे से आ रहे हैं, वो मिरर दोनों को दिखाएगा इतने से व्यू में. तो मीनिंग क्या बेटा, कार और जो ट्रक है वो तो बहुत बड़े हैं, उनकी इमेज कैसी बनी? छोटी बनी. तो याद रखना कन्वेक्स मिरर ऑलवेज गिव वर्चुअल इरेक्ट एंड the image small in size. So now beta, second, in case of convex mirror. Okay beta, this is convex mirror, this is principal axis, point P, point F and point C. Clear? Okay beta, again first case main leta hu when the object is at infinity, it means the rays will be parallel to the principal axis. So beta, rays parallel to principal axis, and we know very well that in the case of convex mirror a ray of light parallel to principal axis appears to diverge from focus after reflection. इस तरीके से इनका रिफ्लेक्शन होता है. तो हमें ये रेस क्या लगती है? जैसे वो फोकस से आ रही है. तो बेटा यदि हम यहां पर खड़े हैं, हमें क्या लगेगा? जैसे ये रेस पीछे एफ पर मिली थी तो हमें अपीयर होता है कि जैसे वो रेस एफ से आ रही हैं. तो इंटरसेक्शन हम यहां कहां मानेंगे? यहां पर एफ पर. तो अपीयरेंस है तो इमेज कैसी बनी? वर्चुअल एंड इरेक्ट. पॉइंट साइज हाईली डिमिनिश्ड, तो इमेज formed at F, point size highly diminished. ये तो हो गया size of image. इसका nature कैसा है बेटा? Virtual and erect. और ये बनी कहाँ है बेटा? Behind the mirror. यहां पर बिहाइंड द मिरर. क्लियर? ओके बेटा, सेकंड केस हम क्या लेंगे? व्हेन द ऑब्जेक्ट लाइज एट प्रिंसिपल एक्सिस, ये कोई भी जर्नल केस है बेटा. प्रिंसिपल एक्सिस, इट इज कॉन्वेक्स मिरर, प्रिंसिपल एक्सिस पी एफ एंड सी. क्लियर? सपोज द ऑब्जेक्ट इज एट पॉइंट, एट दिस पॉइंट ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस. सो बेटा वन रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, इट अपीयर्स टू डाइवर्ज फ्रॉम फोकस. क्लियर? बेटा सेकेंड रे, इफ अ रे इंसिडेंट्स एट पॉइंट पी, तो अकॉर्डिंग टू लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन इट विल गेट रिफ्लेक्टेड. तो एंगल आई एंगल आर. सो बेटा यदि आप यहां पर खड़े हो तो आपको क्या फीलिंग आएगी? जैसे ये रे ऑफ लाइट कहीं पीछे से आ रही थी, ठीक है? तो यहां पर इंटरसेक्शन ऑफ रेज हम मानेंगे अपीयरेंस में. तो यहां पर बन गई
इमेज. तो बड़ा साइज ऑफ दिस इमेज इज लेस देन द साइज ऑफ ऑब्जेक्ट. इमेज इज फॉर्म्ड इन बिटवीन पी एंड एफ बिहाइंड द मिरर. क्लियर? सो बेटा इमेज फॉर्म्ड बिटवीन पी एंड एफ. साइज ऑफ इमेज स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट. क्लियर? थर्ड नेचर वर्चुअल एंड इरेक्ट. क्लियर? और बेटा इमेज कहां बनी है? बिहाइंड मिरर. क्लियर? तो बेटा जितने भी रे डायग्राम मैंने आपको बताया कॉनकेव और कन्वेक्स में, आपको एग्जाम में क्वेश्चन दिया जा सकता है कि व्हेन द ऑब्जेक्ट लाइज एट पॉइंट सी इन द केस ऑफ कॉनकेव मिरर लेट्स सपोज, तो आपको यह कहा जाएगा कि कंप्लीट द रे डायग्राम फॉर फॉर्मेशन ऑफ इमेज, टेल अबाउट द पोजिशन ऑफ इमेज, साइज एंड नेचर ऑफ द इमेज. क्लियर? सो बेटा दीज रे डायग्राम्स यू हैव टू लर्न, आपको लर्न होने चाहिए, याद होने चाहिए, इसकी प्रैक्टिस मस्ट है. क्लियर? सो बेटा दीज वर द रे डायग्राम्स फॉर फॉर्मेशन ऑफ इमेजेस इन द केस ऑफ कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर. सो अब हम क्या करेंगे, हमें यह पता लग गया कि कहां पर ऑब्जेक्ट और कहां पर उसकी इमेज बनने वाली है, तो हम इसी चीज को न्यूमेरिकली वे में लेकर आएंगे. सपोज आपको कोई कहे कि आपके सामने एक ये कॉनकेव मिरर है सपोज, और यहां पर ऑब्जेक्ट रखा है, ये डिस्टेंस आपको दे रखा है, ठीक है, इसकी फोकल लेंथ आपको दे रखी है. कोई आपसे पूछ ले कि व्हाट विल बी द पोजीशन ऑफ इमेज, इमेज कहां बनेगी, यहां से तो आपको हिंट आ गया. जैसे मान लो ये डिस्टेंस कुछ भी हो सकता है, तो इसकी इमेज कहां बनेगी ऑलवेज पी एंड एफ के बीच, लेकिन एग्जैक्ट इमेज कहां बनेगी, पी से कितनी दूरी पर हो, तो वो हम निकालेंगे विद द हेल्प ऑफ न्यूमेरिकल्स. और उन न्यूमेरिकल को करने के लिए आपको ये रे डायग्राम आने चाहिए, क्योंकि इन्हीं से आपको हिंट लगेगा कि जो पोजीशन ऑफ इमेज है वो कितनी हो सकती है, और एग्जैक्ट विद द हेल्प ऑफ फॉर्मूला यू विल कैलकुलेट. क्लियर? सो बेटा बिफोर गोइंग ऑन न्यूमेरिकल्स वे आई विल टेल द साइन कन्वेंशंस. Whenever we will use the formulas for numericals, तो बड़ा साइन कन्वेंशन से पहले एक और टॉपिक देखेंगे, मिरर फॉर्मूला. बेटा दिस फॉर्मूला गिव्स द रिलेशन बिटवीन ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, इसको मैं लिखता हूं यू, इमेज डिस्टेंस वी एंड फोकल लेंथ एफ फोर मिरर. क्लियर? तो बड़ा अकॉर्डिंग टू इट 1 बाय वी प्लस 1 बाय यू इक्वल टू 1 बाय एफ, ये मेरे पास होता है मिरर फॉर्मूला. अब मैं बताता हूं वी यू एंड एफ क्या रिप्रेजेंट कर रही है. ये आपके पास कॉनकेव मिरर है बेटा, दिस इज पी एफ दिस इज सी. सपोज द ऑब्जेक्ट लाइज इन बिटवीन सी एंड एफ. बेटा दिस पॉइंट इज पी, दिस इज द पोजिशन ऑफ ऑब्जेक्ट. तो पी पॉइंट से ये जो पोजिशन है ऑब्जेक्ट की, ये कहलाता है यू, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, दैट इज पोजिशन ऑफ इमेज फ्रॉम पॉइंट पी. ठीक है? ओके, इसकी इमेज कहीं यहां पर बनती है बियॉन्ड सी. तो बड़ा पी से ये जो इमेज है इसका डिस्टेंस कहलाता है वी. क्लियर? एंड बेटा एफ, एफ क्या है, P से फोकस तक का जो डिस्टेंस है, फोकल लेंथ, फोकल लेंथ. थोड़ा V इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, फोकल लेंथ. क्लियर?
सो बेटा एक बात का हमेशा ध्यान रखना, जितने भी डिस्टेंसेज मैं यहाँ पर मेजर करने वाला हूँ, ऑल डिस्टेंसेज विल बी मेजर्ड फ्रॉम पॉइंट पी। क्लियर है? ओके बेटा, नाउ बेटा फॉर यूजिंग दिस मिरर फॉर्मूला इन द केस ऑफ कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर वी नीड सम साइन कन्वेंशंस। बेटा फिजिक्स में जो प्लस एंड नेगेटिव का चक्कर होता है बड़ा इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया को सेटअप करता है। यदि फिजिक्स में एक डायरेक्शन को मैं पॉजिटिव मानूं तो अपोजिट को मुझे क्या मानना पड़ेगा? नेगेटिव। तो बेटा यही साइन कन्वेंशंस मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर के केस में। देखिए बेटा, साइन कन्वेंशंस। अच्छा वन मोर बेटा, कॉनकेव मिरर ये था, ये P, ये F एंड दिस इज C। बेटा P टू C इट इज रेडियस ऑफ कर्वेचर, P टू F इट इज फोकल लेंथ ऑफ द मिरर। तो बेटा जितना डिस्टेंस ये है उतना ये है, तो यहाँ से यहाँ तक है R, तो यहाँ से यहाँ तक है F, तो F की वैल्यू कितनी हो जाएगी? R अपॉन 2। ठीक है, बेटा साइन कन्वेंशंस, ये मैंने कॉनकेव मिरर को ड्रॉ किया। तो बेटा सबसे पहला जो साइन कन्वेंशन होता है, दिस इज पॉइंट पी, ऑल डिस्टेंसेस आर टू बी मेजर्ड फ्रॉम पॉइंट पी। तो जितने भी डिस्टेंसेस की मैं बात करूंगा वो कहां से मेजर किए जाएंगे? फ्रॉम पॉइंट पी से। सेकंड, डिस्टेंसेस इन द डायरेक्शन ऑफ रे ऑफ लाइट ये लिए जाएंगे पॉजिटिव। मीनिंग क्या बेटा, हम इनिशियल पॉइंट को मानेंगे पी, तो जितने भी डिस्टेंस लाइट के डायरेक्शन में हम मेजर करेंगे इस तरीके से, यदि मैं पी से इस डायरेक्शन में चलूं तो वो डिस्टेंसेस मैं क्या लेने वाला हूं? पॉजिटिव। क्लियर? एंड बेटा डिस्टेंसेस इन अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ रे ऑफ लाइट मैं क्या लेने वाला हूं? नेगेटिव। डिस्टेंसेस अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ The ray of light is negative. Clear? That is, यदि मैं P से इधर की तरफ चलूं, बेटा ये माइनस एक्स है, ये डायरेक्शन प्लस एक्स है, ठीक है, तो प्लस में प्लस, नेगेटिव में नेगेटिव, तो इस डायरेक्शन में नेगेटिव। क्लियर? ओके, नाउ फोर्थ, हाइट अबव प्रिंसिपल एक्सिस, दीज आर टेकन एज पॉजिटिव। बेटा ऑब्जेक्ट ऐसे रखा होता है तो ये हाइट प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर है, इसको यदि मैं एच ओ बोलूं, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, तो बेटा जितने भी हाइट्स होती हैं अबव द प्रिंसिपल एक्सिस ये कैसे ली जाती हैं? पॉजिटिव। ठीक है, फिफ्थ, हाइट बिलो प्रिंसिपल एक्सिस दिस इज नेगेटिव। क्लियर? सपोज बेटा रियल इन्वर्टेड की बात करो, रियल इन्वर्टेड इमेज ऐसे बनती है, तो ये प्रिंसिपल एक्सिस के बिलो है, तो इसकी हाइट कैसे ली जाएगी न्यूमेरिकल में? नेगेटिव। क्लियर? सो बेटा इन चीजों को मैं तुम्हें कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स के केस में तुम्हें वी यू एफ आर एच ओ एच आई इनके साइन कन्वेंशन में इंडिविजुअली बताऊंगा कब वो पॉजिटिव होते हैं कब वो नेगेटिव होते हैं। केवल आपको इन चीज़ों का ध्यान रखना है, पहली जितने भी डिस्टेंस है पी से मेजर किए जाएंगे, सेकंड यदि मैं पी से डिस्टेंस में इस डायरेक्शन में मेजर कर रहा हूँ, ठीक है, तो वो होगा पॉजिटिव, यदि मैं इस डायरेक्शन में मेजर कर रहा हूँ वो होगा नेगेटिव। सपोज करो बेटा ये पॉइंट है तो पी से मैं यहाँ पर आने के लिए ऐसे आऊँगा इस डायरेक्शन में तो नेगेटिव। सपोज इस पॉइंट के लिए डिस्टेंस निकालना है तो P से मुझे ऐसे चलना पड़ेगा तो इन द डायरेक्शन ऑफ लाइट, द
तो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस क्या हो जाएगा, पॉजिटिव। सो बेटा नाउ कॉनकेव मिरर के केस में, एफ सी एंड पी, तो बेटा यहां पर जो U की वैल्यू है, U क्या होता है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस। बेटा ऑब्जेक्ट ऑलवेज प्लेस्ड लेफ्ट टू द मिरर, तो बेटा ऑब्जेक्ट तो हमेशा यहीं पर रखा जाएगा। तो सपोज करो मैं ऑब्जेक्ट को यहां पर रख रहा हूं, तो बेटा P से इस ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस क्या कहलाता है, U। तो मैं P से मेजर करूंगा, तो मुझे ऐसे चलना पड़ेगा इस साइड, तो इस साइड यदि मैं चल रहा हूं तो साइन कन्वेंशन कैसा आएगा, नेगेटिव। ठीक है बेटा, तो यू की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। ओके बेटा, फोकस भी कहां लाई करता है, लेफ्ट में लाई करता है, तो एफ की वैल्यू भी क्या आएगी, नेगेटिव। तो एफ इक्वल टू आर बाई टू, तो फोकस नेगेटिव, फोकल लेंथ नेगेटिव है, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर भी कैसा आएगा, नेगेटिव, जब हम उसको न्यूमेरिकल में यूज करेंगे। नेक्स्ट बेटा यू एफ आर एच ओ, बेटा ऑब्जेक्ट हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर रखा जाता है, हाइट, सॉरी ये मैंने रब कर दिया, हाइट अबव द प्रिंसिपल एक्सिस पॉजिटिव, तो आएगा पॉजिटिव। बेटा अब एच आई और वी, यहाँ पर ट्रिक्स होती हैं। यदि आप पहले पांच केस को देखो, इन दी केस ऑफ कॉनकेव मिरर, कॉनकेव मिरर फॉर्म्स रियल एंड इन्वर्टेड इमेज। रियल इन्वर्टेड का मीनिंग क्या बेटा, नीचे की तरफ, और हाइट बिलो द प्रिंसिपल एक्सिस नेगेटिव होती है। तो याद रखना एच आई हाइट ऑफ इमेज बेटा इट इज नेगेटिव फॉर फर्स्ट फाइव केसेस, और यू कैन से व्हेन रियल इमेज फॉर, क्योंकि रियल इमेज नीचे की तरफ बनती है, और लास्ट केस में बेटा वर्चुअल इमेज ऊपर की तरफ बनती है, तो पॉजिटिव इन लास्ट केस, दैट इज वर्चुअल इमेज। क्लियर? ओके बेटा, लास्ट वी इमेज डिस्टेंस, बेटा पहले पांच केस के लिए इमेज कहां बनती है, इन फ्रंट ऑफ मिरर, लेफ्ट में बनती है। सपोज करो इसी चीज के लिए इमेज यहां पर बनेगी कहीं, तो ये डिस्टेंस क्या हो गया, v, तो p से मुझे ऐसे चलना पड़ेगा, तो v की वैल्यू रियल इन्वर्टेड के केस में क्या आएगी, नेगेटिव आएगी, क्योंकि बेटा पहले पांच केस में इमेज जो बनती है इन फ्रंट ऑफ मिरर बनती है, तो मुझे p से उधर जाना पड़ेगा, और वो डायरेक्शन क्या होती है, नेगेटिव। देखो वो डायरेक्शन क्या, नेगेटिव, तो बेटा v की वैल्यू यहां पर क्या, नेगेटिव है। ये किसके लिए, पहले पांच केस के लिए जब रियल इन्वर्टेड इमेज यहां पर बनती है, तो v नेगेटिव फॉर फर्स्ट फाइव केसेस, दैट इज रियल एंड इन्वर्टेड। अच्छा v की वैल्यू पॉजिटिव कब होगी, जब बेटा रियल वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनेगी, तो p से मुझे इधर जाना पड़ेगा वर्चुअल इरेक्ट के केस में, तो वर्चुअल इरेक्ट के केस में v की वैल्यू क्या आएगी, पॉजिटिव, इस तरीके से मैं मेजर कर रहा हूं फॉर लास्ट केस, दैट इज फॉर वर्चुअल इमेज। क्लियर? सो बेटा यहां पर तो एक ट्रिक आप सोच सकते हो, जब भी रियल इमेज बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनेगी, एच आई भी नेगेटिव, v भी नेगेटिव, जब वर्चुअल इमेज बनेगी, v एंड एच आई बोथ आर पॉजिटिव। ठीक है? ओके बेटा, इसके बेस के ऊपर मैं एक न्यूमेरिकल आपको करवा देता हूं। एन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट 25 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ
concave mirror of focal length 25 centimeter. Sorry, 15 centimeter. Find position and nature of image. बड़ा रे डायग्राम को मैं बार बार क्यों कह रहा हूँ कि आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि उन रे डायग्राम की हेल्प से हम लोग विद इन सेकेंड्स ये पता लगा सकते हैं कि इमेज की वैल्यू अप्रोक्सीमेट कितनी आएगी। सोचो बेटा, ये कॉनकेव मिरर का केस है, तो कॉनकेव मिरर मेरे पास ये है, दिस इज अ कॉनकेव मिरर, दिस इज प्रिंसिपल एक्सिस, क्लियर। एन ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट 25 सेंटीमीटर इन फ्रंट ऑफ कॉनकेव मिरर और फोकल लेंथ 15। तो बेटा पी टू सी 15 है, तो पी टू एफ 15, तो पी टू सी 30। ये जो डिस्टेंस है 30 है और ये जो डिस्टेंस है 15 है। बेटा ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है? 25 सेंटीमीटर पर। इसका मीनिंग क्या है? वो एफ एंड सी के बीच रखा है, ठीक है, इस तरीके से 15 सेंटीमीटर, ठीक है। और आप सबको पता है व्हेन द ऑब्जेक्ट लाइज बिटवीन सी एंड एफ इमेज गेट्स फॉर्म्ड बियॉन्ड सी लार्जर इन साइज रियल इन्वर्टेड। तो ये इंफॉर्मेशन में पता लग गई। तो इसका मीनिंग क्या है? जो इमेज का डिस्टेंस है इट शुड बी मोर देन 30 सेंटीमीटर, क्योंकि बेटा पी टू सी 30 है, इमेज का बनती है बियॉन्ड सी, तो इमेज डिस्टेंस शुड बी ग्रेटर देन 30 सेंटीमीटर, क्लियर। सो बेटा ऑब्जेक्ट यहां पर है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, वी की वैल्यू निकाल लेंगे। देखें कैसे, 1/v + 1/u = 1/f, इज इट क्लियर। नाउ वी हैव टू फाइंड, तो 1/v एज इट इज प्लस u। बेटा इन दिस केस ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट 25 सेंटीमीटर, यानी P से ऑब्जेक्ट की पोजीशन तक का डिस्टेंस कितना है 25 सेंटीमीटर। U की वैल्यू क्या होती है बेटा? नेगेटिव, तो यहां पर लिख देंगे नेगेटिव। नाउ F फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर, बेटा फोकल लेंथ लेफ्ट में है, नेगेटिव दिस वन, तो वी हैव टू फाइंड, तो U की जगह -1/25 दिस वन, तो 1/v बिकम्स इक्वल टू दिस वन, ठीक है। तो बेटा यहां से 1/v की वैल्यू ये सोल्व करके आ जाएगी आपके पास -2/75। बेटा इसको सोल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा -2/75। तो v की वैल्यू क्या आ गई? -75/2 -37.5 सेंटीमीटर। बड़ा माइनस तो आना ही था, क्योंकि इमेज कैसी बनी है? रियल इन्वर्टेड। तो पी से ये जो डिस्टेंस नेगेटिव आएगा, तो ये तो नेगेटिव साइन आ गया, तो हम श्योर है कि हम ठीक चल रहे हैं। 37.5 बियॉन्ड सी लाई करता है, तो इसका मीनिंग जो आंसर मैंने यहाँ पर निकाला इट इज करेक्ट। तो बड़ा ये बेनिफिट होता है रे डायग्राम को याद करने का। तो बेटा इसको कंप्लीट कर दोगे आप? इस तरीके से, तो यहां पर क्या बन गई? इमेज। बेटा कर लेना आप, देखो इस तरीके से, ठीक है। तो आपको करना क्या है, जब भी कोई न्यूमेरिकल आप अटेम्प्ट करोगे, यू हैव टू ड्रॉ द रे डायग्राम्स आल्सो। ये यहां से यहां तक का डिस्टेंस हमने स्पेसिफाई कर दिया 25, यहां से यहां 15, सी से पी 30, तो बेटा केवल ये डिस्टेंस बचा। तो यहां से लेकर यहां तक का डिस्टेंस कितना है? 35.5 सेंटीमीटर। सो इन दिस वे बेटा यू हैव टू ड्रॉ द रे डायग्राम, क्लियर।
बेटा ये दोबारा देख लो एक बार, ये कॉनकेव मिरर था, ये पी एफ और ये सी, ये डिस्टेंस आपको दे रखा है पी टू एफ 15 सेंटीमीटर, पी टू सी 30 सेंटीमीटर। ऑब्जेक्ट यहाँ है तो यू का डिस्टेंस कितना है 25 सेंटीमीटर। तो इमेज फॉर्म्ड कर दो, इस तरीके से तो यहां पर इमेज बन गई। तो ये डिस्टेंस कितना आया है 37.5 सेंटीमीटर। थोड़ा पेपर्स में जब भी मान लो 5 मार्क्स में क्वेश्चन आए तो यू हैव टू ड्रॉ द रे डायग्राम आल्सो, यू हैव टू स्पेसिफाई ऑल द डिस्टेंसेस यू वी एफ इन दैट रे डायग्राम। क्लियर? ओके बेटा, नाउ फोर कॉन्वेक्स मिरर, साइन कन्वेंशन देखेंगे कॉन्वेक्स मिरर के केस में। कॉन्वेक्स मिरर पी एफ एंड सी, ठीक है बेटा। अच्छा बेटा एक बात तो श्योर है, जो भी ऑब्जेक्ट रखा जाएगा वो इधर रखा जाएगा पी से लेफ्ट में, तो बेटा यू की वैल्यू तो ऑलवेज नेगेटिव। बेटा एफ कहां लाई करता, राइट में, तो मुझे ऐसे जाना पड़ेगा तो एफ की वैल्यू भी ये वैल्यू आ जाएगी पॉजिटिव, क्योंकि ये डायरेक्शन पॉजिटिव होती है। पी टू सी दैट इज आर, मुझे आर के लिए ऐसे मेजर करना पड़ेगा तो आर की वैल्यू आ जाएगी पॉजिटिव। ऑब्जेक्ट इज ऑलवेज प्लेस्ड अबव द प्रिंसिपल एक्सिस, तो एच ओ पॉजिटिव, ठीक है। और बेटा कॉन्वेक्स मिरर ऑलवेज फॉर्म्स वर्चुअल इरेक्ट इमेज दैट इज अबव टू द प्रिंसिपल एक्सिस, तो एच आई भी पॉजिटिव। और बेटा इमेज हमेशा बिहाइंड द मिरर बनती है, राइट टू द मिरर ऐसे, तो P से वहां तक जो इमेज का डिस्टेंस है यदि मुझे मेजर करना है तो मुझे ऐसे चलना पड़ेगा। सपोज इमेज यहां पर बन गई ये, तो ये डिस्टेंस है V, तो मुझे इस तरीके से चलना पड़ा तो V की वैल्यू क्या आ जाएगी पॉजिटिव। तो कॉन्वेक्स में केवल U की वैल्यू नेगेटिव होती है एंड रेस्ट वैल्यूज आर पॉजिटिव। क्लियर? ओके, बड़ा देखो कॉन्वेक्स मिरर ओनली यू नेगेटिव ऑल आर पॉजिटिव। सो बेटा एक क्वेश्चन कॉन्वेक्स मिरर का कर लेते हैं हम। देखो कॉन्वेक्स मिरर इट इज गिवन, कॉन्वेक्स मिरर हैज रेडियस ऑफ कर्वेचर 3 सेंटीमीटर एंड इफ बस इज लोकेटेड एट 5 मीटर फ्रॉम मिरर, फाइंड पोजिशन एंड नेचर ऑफ इमेज। सीधी सी बात है, नेचर सबको पता है, इट इज वर्चुअल एंड इरेक्ट। पोजिशन कहां बनेगी, राइट टू द मिरर। आपको पता है कि ये कॉन्वेक्स मिरर हमारे पास है, प्रिंसिपल एक्सिस एफ एंड सी, ऑब्जेक्ट कहां रखा है बेटा 5 मीटर पर, इट इज 5 मीटर और 5, सॉरी बेटा ये जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है इट इज 3 मीटर नॉट सेंटीमीटर, ठीक है। ओके बेटा दिस इज 5 मीटर, बेटा रेडियस ऑफ कर्वेचर दैट इज आर इक्वल टू 3 मीटर है तो एफ की वैल्यू कितनी हो जाएगी 3/1.5 मीटर। थोड़ा ये जो डिस्टेंस है यहां से लेकर यहां तक ये है
1.5 meter. और आपको पता है जब भी ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी एंड पी के बीच रखा जाता है, इमेज ऑलवेज फॉर्म्ड इन बिटवीन एफ एंड पी. तो बेटा पी से एफ तक का डिस्टेंस है 1.5, इमेज इन दोनों के बीच बनेगी. इसका मैंने कहा आंसर कितना आना चाहिए इमेज पोजिशन ऑफ इमेज का, लेस देन 1.5 meter. तो मैं ये हिंट मिल गया, ठीक है. ओके बेटा, 1/v + 1/u = 1/x, ठीक है. 1/v, we have to find u की वैल्यू. बस इज लोकेटेड एट 5 meter इन फ्रंट ऑफ मिरर. तो u की वैल्यू कितनी बन गई बेटा, 5 meter. तो -5, क्योंकि बेटा u की वैल्यू हमेशा क्या होती है, नेगेटिव होती है. इक्वल टू 1/f, f क्या है 1.5, ये पॉजिटिव होता है, 10/15. बेटा 1/v = 10/15 + 1/5. तो यहाँ से शोर है कि पॉजिटिव वैल्यू आई विल गेट, और पॉजिटिव आनी भी चाहिए थी. क्यों? क्योंकि बेटा इमेज यहाँ पर बनेगी तो हम p से राइट में जाएंगे तो पॉजिटिव साइन आएगा. ओके बेटा, नाउ इसका एलसीएम ले लो, 60, 15 फोर जा तो ये 40 आ जाएगा, 5 12, ये आ जाएगा 52/60. तो 1/v = 52/60, तो v की वैल्यू क्या आ जाएगी, 60/52. तो 1 point something आएगा, लेकिन वो वैल्यू 1.5 से कम आएगी. ये वैल्यू आ रही है आपके पास 20. ओके, वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेट 1.1 meter, ठीक है. तो इमेज कहीं यहां पर बनेगी. तो बेटा रेज डायग्राम बना लो इसके लिए. तो ये जो डिस्टेंस है यहां से लेकर यहां तक का, इमेज तक का, ये कितना, 1.1 meter, ठीक है. सो बेटा इट वॉज अ केस ऑफ कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर. सो विद इट आई एम फिनिशिंग द लेक्चर, एंड इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डू द न्यू कॉन्सेप्ट दैट इज मैग्निफिकेशन. बेटा अभी तक हमने केवल पोजिशन एंड नेचर को ऑब्जर्व किया है. कोई आपसे पूछ ले साइज ऑफ इमेज कितना है, इमेज की हाइट कितनी है, वो हम कैसे बताएंगे. इट विल बी टोल्ड विद द हेल्प ऑफ मैग्निफिकेशन. सो बेटा नेक्स्ट लेक्चर में हम वो करने वाले हैं, एंड यूजेस ऑफ कॉनकेव एंड कॉन्वेक्स मिरर. क्लियर? सो बेटा हैव अ नाइस डे एंड थैंक यू.